अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अंजला। आप देख रहे हैं आओ दुआ सीखे। आज मैं आपको वो दुआ बताऊंगा जो छींक आने पे पढ़नी चाहिए। सबसे पहले अगर मुझे छींक आती है तो मैं कहूँगा अल्हम्दुलिल्लाह। अगर किसी और ने सुना तो वो कहेगा या रहमुकल्लाह। मैं उसका जवाब दूंगा यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। अब मैं इसका मतलब भी बता देता हूँ कि इसका मतलब क्या होता है। अल्हम्दुलिल्लाह इसका मतलब है कि सारी तारीफें अल्लाह के लिए ही है। इसके जवाब में जो पढ़ा जाएगा या रहमुकल्लाह, उसका मतलब है अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। इसके जवाब में जो पढ़ा जाएगा यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहुल बालकुम, इसका मतलब है अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त रखे। आप लोग सीख गए होंगे ये दुआ, फिर भी मैं एक बार और बता देता हूँ। सबसे पहले पढ़ा जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह, फिर उसके जवाब में पढ़ा जाएगा या रहमुकल्लाह और फिर उसका जवाब होगा यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहुल बालकुम। तो आपको ये दुआ याद हो गई होगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम।